हेलो फ्रेंड्स, मैं विशेष और विशेष एक्सपेरिमेंट यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है। तो फ्रेंड्स, मैंने एक जेब्रॉनिक की तरफ से आने वाला एक लैपटॉप के लिए कीबोर्ड ऑर्डर किया था, जिसका आप मॉडल नंबर देख सकते हैं। इस बॉक्स की हम लोग अनबॉक्सिंग करते हैं। ये फ्लिपकार्ट से मैंने ऑर्डर किया है और इसके प्राइस मैं आपको वीडियो को लास्ट में बता दूंगा। वीडियो को शुरू करते हैं। इसको हम लोग अनबॉक्स करते हैं। तो फ्रेंड्स, इस बॉक्स में हमें यह पैकेजिंग मिली है। इसको हम लोग ओपन करते हैं। इसकी पैकेजिंग मुझे काफ़ी अच्छी लगी है। ये देखिए, इसके प्राइस और इसका मॉडल नंबर आप वीडियो को पॉज करके पढ़ सकते हैं। इस बॉक्स के अंदर हमें यह कीबोर्ड देखने को मिलता है। बॉक्स को हम लोग साइड में करते हैं। हमें ये कीबोर्ड मिलता है। क्वालिटी तो मुझे काफ़ी अच्छी लग रही है। अब इसको यूज़ करने के बाद पता चलेगा कि ये आपको ऑफलाइन मार्केट में 300 से लेकर 400 के बीच में मिल जाएगा। इसकी प्राइस थोड़ी बहुत वेरी हो सकती है। अगर वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक कीजिए तथा चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। थैंक यू फ्रेंड्स।